मैं डॉक्टर मोहम्मद शाहिद सेंट्रल कोलकाता से और हीलिंग टच स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के अंदर ये मेरा दूसरा वर्कशॉप है। पहला वर्कशॉप मैंने हिजामा एंड कपिंग थेरेपी का यहाँ किया था। जो हमारे ट्रेनर माजी सर ने हमें बहुत अच्छे तरीके से सिखाया था। उसके बाद जब कायरोप्रैक्टर का जब वर्कशॉप स्टार्ट हुआ तो ये सेकंड मैंने वर्कशॉप ज्वाइन किया। माजी सर जो है बहुत ही अच्छे तरीके से सिखलाते हैं